अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, उम्मीद है आप सब खैरियत से होंगे। मैं भी अल्लाह के फजल करम से ठीक हूँ। आज नई वीडियो में हम एक न्यू स्पीकर ब्लूटूथ स्पीकर इसकी अनबॉक्सिंग करेंगे और मुकम्मल रिव्यू देंगे। आप देख सकते हैं स्क्रीन पर। वीडियो स्टार्ट करने से पहले आपसे दरख्वास्त है हमारे चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें और हमारे वीडियो को लाइक लाजमी कर दें और कमेंट करके अपनी राय का इज़हार लाजमी करें। तो वीडियो स्टार्ट करते हैं। तो सबसे पहले ये हमारे पास जो मॉडल है स्पीकर, ये है मॉडल BT1303 1303 मॉडल है BT का। और डिज़ाइन के लिहाज से बड़ा ज़बरदस्त किस्म का डिज़ाइन कंपनी ने इसको दिया है। और फीचर की सबसे पहले बात करते हैं। इसमें FM रेडियो लगेगा चलेगा और इसके अलावा कार्ड लगेगा और USB सपोर्टेड है, BT सपोर्टेड है। इसके अलावा AUX डाटा केबल लगेगी, प्लस LED। इसमें बहुत ज़्यादा ज़बरदस्त किस्म के उन्होंने फीचर्स दिए हुए हैं। और स्पीकर जो है इसमें उन्होंने दिया हुआ है वो है 3 इंच का और आउटपुट पावर है 3 वाट और SN 50 dB। और बैटरी की कैपेसिटी की बात की जाए तो बैटरी है इसकी जी 1200 mAh, जो तकरीबन बैटरी टाइमिंग इसकी बन जाएगी 3 से 4 घंटे। और वोल्टेज है जो इसका DC 5 वोल्ट। प्लेइंग टाइम है इसका जी 3 घंटे प्लेइंग टाइम है। और इसके अलावा इसका कलर है ब्लैक और वेट है इसका जी 0.60 kg। और डिफरेंट कलर, ये बहुत सारे कलर मौजूद है लेकिन हमारे पास ये ब्लैक कलर में मौजूद है। इसके अलावा उन्होंने जो इसमें ऑप्शन दिए हुए हैं, इसमें 3 तरह के मॉडल होते हैं, BT 313, BT 1302 और BT 1301। ये है BT 1303 और इसकी अनबॉक्सिंग करके हम आपको दिखा देते हैं। इसका डिज़ाइन देखें, डिज़ाइन बहुत आला किस्म का है इसका, देख सकते हैं बहुत ही ज़बरदस्त और आला किस्म का डिज़ाइन उन्होंने दिया हुआ है। और साथ में USB सपोर्टेड कार्ड और USB भी लगेगी। इसके अलावा AUX डाटा केबल लगेगी। इसके अलावा जी जो सारे मेन फीचर हैं उन्होंने यहाँ पर लिखे हुए हैं। और इसमें बैटरी का उन्होंने सेल लगाया हुआ है। और शायद भी जो इसका डिज़ाइन है वो कंपनी ने बहुत ही अलग किस्म का डिज़ाइन इसको दिया हुआ है। कनेक्ट करके हम आपको इसकी बात भी चेक करवा देते हैं। बात के लिहाज से बहुत ज़बरदस्त किस्म की इसका वॉल्यूम है। ब्लूटूथ मोड 3 इंच का इसका जो है वो उन्होंने स्पीकर दिया हुआ है इसमें, वो हम आपको चेक करवा देते हैं। और जहाँ लाइट भी लगी हुई है वो भी आप देख लें। देखें जी, अभी हम कनेक्ट कर रहे हैं लेकिन हो नहीं रहा। एक मिनट अभी हो जाता है। ये कनेक्ट हो चुका है। हम इसमें अभी कोई ना कोई चीज़ चलाकर आपको इसका जो है टेस्ट करवा देते हैं। और इसके अलावा इसका जो हिसाब था वो भी हम आपको चेक करवा देंगे। अभी एक मिनट है, इंशाल्लाह हम आपको चेक करवा रहे हैं। देखें जी, बहुत ही अलग किस्म की इसकी आवाज़ है। और जो साइज़ है वो सावा कुछ इन्होंने दिया हुआ है। इसके साथ एक चार्जिंग केबल उन्होंने दी होती है परचेज़ करने के लिए। आप किसी भी जो मोबाइल शॉप वहाँ से परचेज़ करते हैं। मॉडल आपने बताना है 1303 और बहुत ही अलग किस्म का स्पीकर है। 3 इंच का स्पीकर लगा हुआ है इसी वजह से। और इसकी बैटरी टाइम तकरीबन 3 से 4 घंटे है। वीडियो लाजमी कर दें। अगर चैनल पर नहीं हुए हैं काइंडली चैनल सब्सक्राइब लाजमी कर लें। शुक्रिया।